इंसानियत सबसे बड़ा धर्म। मानवता मन मानव के मन से जब दूर कहीं खो जाती है, हर सोच भरम से भरी हुई सच्चाई कहीं खो जाती है। कथनी और करनी में मानवता के बड़ा भेद हो जाता है। चेहरा दिखता नकली नकली, अंतर कहीं सो जाता है। बातें करता वह धर्म नहीं, खुद को धर्मात्मा कहता है। बड़े बड़े शब्दों की माला हरदम जपता रहता है। भक्ति दिखाता इतनी की भक्त नहीं उसके जैसा। कोई बात करे धर्मों की तो ज्ञानी नहीं उसके जैसा। यदि ये बात सच्ची हो तो जीवन का कमल खिलना चाहिए। इंसान को इंसान से सच्चा प्रेम इस जग में मिलना चाहिए। हर कोई किसी की बनती देख मन में खुश होना चाहिए। चोरी फरेब और लूटपाट दुनिया में नहीं होना चाहिए। यह एक ऐसा धर्म है जिसके नाम पर इंसान आपस में लड़ रहा है। ये नरभक्षी खूनी प्रसाद, ये जहर भरा आतंक जिसके नाम पर पनप रहा है। जब दिल वो दुखाता किसी का तो क्यों नहीं धर्म याद आता है। जब हक हो किसी का ले जाता तो क्यों नहीं बेख्यालू हो जाता है। ये धर्म है या इंसान को बनाया हुआ कोई नया खिलौना है। यह तो लगता कुछ चालाकों का मंसूबा कोई घिनौना है। जब तक जुदा जुदा ये धर्म रहेंगे, क्या हम एक हो पाएंगे। आपस के लड़ाई झगड़ों में इनके रहते क्या हम बच पाएंगे। हर कोई अपनी कट्टरता की छाप लगाए बैठा है। अपनी करनी को ठीक समझ इस अकड़ में ऐसे ऐंठा है। ना समझना इन करतूतों से भगवान बड़े खुश होते हैं। राम रहीम नानक और यीशु सब अपनी करनी पे होते हैं। क्यों आए हम इस धरती पे और क्यों हमें पैगाम दिया। क्यों हमने ऐसा कर्म किया और अलग अलग ये नाम दिया। कैसे समझाएं इनको कि हम एक बात चाहते हैं। हमें पाषाणों में कह देना करो, हम इंसान के मन में रहना चाहते हैं। ना हमको भक्ति और पूजा चाहिए, ना मूर्ति ना मंदिर चाहिए। हम तो चाहते हैं बस इतना कि इंसान को इंसान बन के रहना चाहिए। इंसान को इंसान बन के रहना चाहिए। कर बहाना तकदीर का क्यों जिंदगी भर रोते रहें। तकदीर खुद आई द्वार पे तो बेफिक्र सोते रहे। शेर दिल इंसान तो तकदीर खुद बना लेते हैं। एक वो है जो द्वार पर आई तकदीरों को भगा देते हैं। तकदीर भी मेहनत के घरौंदे पे बना लेती है। नेक दिल इंसान को अपना साथी बना लेती है। मेहनत किए बिना जो अपनी तकदीर को आजमाते हैं, तकदीर बदल देती है। रास्ता वो देखते रह जाते हैं। तकदीर तुम्हारे द्वार पर जीवन बनकर आई है। अरमान तुम्हारे जीवन के वो पूरे करने आई है। हो भरोसा खुद पे तो तुम इसके साथ चलना। काम करने की चाह तो तुम इसकी चाह रखना। फिर देखना तुमको ये क्या से क्या बना देती है। सोचा नहीं जो आज तक वह सच बना देती है। जिंदगी वह क्या जिसमें लोग खफा खफा रहते हों। बंदगी वह क्या जब हम लोग हमें बेवफा कहते हों। आदतों को अपनी कुछ ऐसे सांचे में डालो, हर कोई चाहे तुम्हें ऐसी शख्सियत बना लो। हुनर को अपने औरों का हक चुराने में ना लगाओ। काबिलियत है तुम में तो औरों को आबाद बनाओ। ताकत के जोर पे कोई बड़ा नहीं बनता। दूसरों की दुआओं से ही जीवन का कमल खिलता।
शेर, कितना शेर हो पिंजरे में बसर करता है। वह बहादुरी किस काम की जिससे हर कोई डरता है। एक गाय जो सब कुछ दूसरों को दे देती है, प्यार करती दुनिया उसे माता कहती है। दूसरों को खत्म करने वाला खुद खत्म हो जाता है। दुनिया बसाने वाला एक दिन आगे निकल जाता है। आतंक फैलाने वालों, ये तुम्हारी नादानी है। खुद अपने हाथों पे लिखी बर्बादी की ये कहानी है। ना समझना किसी का पेट भरता इससे, ना समझना कोई मजहब फलता इससे। दुनिया चलेगी जब सबके आपस में प्यार से, नहीं होगी कोई समस्या हल इस नस हार से। देश का कल्याण करो, ऐसी तुम्हें शक्ति दी है। अब तो भारत के इतिहास में स्वर्ण पन्ना जोड़ दो, या तुम भारत माता का लाल कहना छोड़ दो। वही दरिंदों ने हमको लड़ना सिखा दिया। अपने खातिर हम खुद को दुश्मन बना लिया। बिखरे रिश्तों को तो फिर से बंधन में जोड़ दो, या तुम खुद भारत माँ का लाल कहना छोड़ दो। जिंदगी मिली इसको हम ये तो बस नाम की, मकसद बिना ये जिंदगी किस काम की। आजादी के जज्बातों जिंदगी से जोड़ दो, या तुम खुद भारत माँ के लाल कहना छोड़ दो। डगडमाते हौसलों से मंजिल मिलती नहीं, खुद पे भरोसा ना हो तो जीत भी मिलती नहीं। डर की जंजीरों को अपने इरादों से तोड़ दो, या तुम खुद भारत माता का लाल कहना छोड़ दो। मुश्किलों को रोंद कर आगे बढ़ना पड़ता है। मेहनत करने वालों जीवन सुख मिलता है। मुफ्त में मिल जाए इस चाहत को छोड़ दो, या खुद भारत माँ का लाल कहना छोड़ दो। नाकामयाबियों से बिल्कुल ना घबराना, पीछे ही उनके मिलता है जीत का खजाना। नाकामियों के हशर पे आंसू बहाना छोड़ दो, या तुम खुद को भारत माँ का लाल कहना छोड़ दो। डामाडोल कश्तियां किसी को सहारा क्या देंगी, तूफानों से गुजर कर वो किनारा क्या देंगी। करनी है दुनिया साथ में तो डगडमाना छोड़ दो, या तुम खुद भारत माँ का लाल कहना छोड़ दो। अपनी माँ को जिंदगी भर गम ही गम दिया है, भिखारी और लाचारी के सिवा क्या दिया है। लाकर खुशहाली देश में माँ के आंसू पहुँच दो, या तुम भारत माँ के लाल कहना छोड़ दो, या तुम भारत माँ के लाल कहना छोड़ दो। जिसमें सेवा का भाव नहीं, मानवता का एहसास नहीं, जो खुद से ही अनजान है वो काहे का इंसान है। जिसमें ना देश की सोच है, जो देश के ऊपर बोझ है, यहाँ उसका ना कोई स्थान है, वह काहे का इंसान है। जो हरदम ही दुख में रहता है, जो औरों को भी दुख देता है, जो हर सुख से अनजान है, वो काहे का इंसान है। जिसमें भीतर का कोई प्यार नहीं, जिसके हो अच्छे विचार नहीं, नम्रता ही जिसकी शान है, वह काहे का इंसान है। जो खुद भी आगे बढ़ता नहीं, जिसे औरों का बढ़ना भी जचता नहीं, वह धरती पर बोझ समान है, वह काहे का इंसान है। जो राम नाम के लड़ रहा है, बिन जिद पर अड़ रहा है, जो राम का करता अपमान है, वो काहे का इंसान है। जिसमें कुछ भी अभिमान नहीं, न औरों का सम्मान, जिसमें कुछ भी अभिमान है, औरों का सम्मान है, उसका झूठा सारा ज्ञान है, वह काहे का इंसान है, वह काहे का इंसान है। जीवन की महिमा को मुश्किल शब्दों में बताना है। इस बात को ना समझना
ये तो अनमोल खजाना है। अति शरीर यहाँ, शरीर का सच्चा प्यार यहाँ, और यहाँ प्यार की इतनी वर्षा हो तो जीवन भर में उसमें नहाना है। हर ज्ञान यहाँ पर मिलता है, जीवन का मार्ग संवरता है, परमात्मा कृपा है।